तो मेरे पीछे जो आप ये झरना देख रहे हैं इसका नाम है नोकलाखाई फॉल्स। ये है मेघालय के एक सिटी चेरापूंजी नाम है जिसका, वहाँ पर स्थित है ये। और यहाँ से अगर आप नीचे जाना चाहें तो 3 घंटे का ट्रैक बताते हैं, पर मैंने वो आधे घंटे में पूरा कर लिया था क्योंकि मेरी स्पीड काफ़ी अच्छी है और मेरे को ट्रैकिंग आती है, क्योंकि उत्तराखंड का रहने वाला हूँ ना इसलिए। और उसके बाद भाई नीचे पहुँचने के बाद जो देखने को मिलता है, ओहो, वो तो मतलब भाई आप वहाँ जाए बिना कभी एक्सपीरियंस कर ही नहीं सकते।